ओ ओ भाई, इतनी तेज तेज खराटे ले रहा है। सोने दे यार, रात से नहीं सोया मैं। छोटे मोटे खराटे ले रहा है तू, पूरे जानवरों की तरह खराटे ले रहा है। ओ ओ, तेरे साथ तो सोना भी महाभारत है। तेरे से पहले सो जाओ तो ठीक है, बाद में नहीं सो पाते। ओ, नीचे तक आवाज जा रही है तेरे खराटों की। सोने दे। पता नहीं कैसे सो रहा है। ओ ओ ओ, कल रात को 3 बजे से नहीं सोया मैं। अरे 1 मिनट हो गया तेरे को जगाए हुए अभी। फिर तेरी बीबी कैसे टिकेगी तेरे साथ, पता नहीं कैसे सोएगा। रिश्तेदारी में जाएगा ना, ऐसे लोगों से बहुत चिढ़ते हैं जो खराटे लेते हैं। मेरे चाचा जी लेते थे खराटे, तूने तो उनको भी फेल कर दिया।